हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बलूचिस्तान के लोगों ने जो ट्रेन हाईजैक की थी, वो ट्रेन तो अब छूट गई है, लेकिन वहाँ पे कई सारे लोग मारे गए हैं। बेगुनाहों को सज़ा दी गई है, उन्हें मौत के घाट उतारा गया है। पाकिस्तान सरकार भी यही कह रही थी, किसी को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन अब देखने में तो यही मिल रहा है कि काफ़ी ज़्यादा लोग मारे गए हैं, सरकारी अधिकारी, कर्मचारी वहाँ पे मारे गए हैं। पाकिस्तान कुछ भी कहे वर्ल्ड मीडिया में, लेकिन वहाँ पे जो ग्राउंड रिपोर्ट करने जा रहे हैं उन सबको देखने को मिल रहा है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बदतर हालात हैं। लोगों की डेड बॉडी एक बॉक्स में भरी जा रही हैं, ऐसा देखने को मिल रहा है।